तो चलिए इसका हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। हमने बॉक्स ओपन कर लिया है और ये कुछ इस तरह का डब्बा में आया था और ये बबल पेपर साइज में और इसमें सील लगा हुआ था, तो सिर्फ हमने कट कर लिया और ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छा क्वालिटी में यहाँ पर बॉक्स मिला है हमें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लिंक का बॉक्स मिला है, यहाँ पर सर्टिफाइड रिफर्बिश, यहाँ 6 मंथ का वारंटी यहाँ पर दे रहा है। और इस साइड में भी कुछ डिटेल दी यहाँ पर वेरीफाई ओरिजिनल, यहाँ 50 पॉइंट क्वालिटी चेक किया हुआ है, यहाँ पर 6 मंथ वारंटी, रिपेयर और रिप्लेसमेंट गारंटी दे रहा है, डोर स्टेप सर्विस। तो बॉक्स काफ़ी अच्छा है और ऊपर की तरफ यहाँ पर इसका डिटेल दिया है, यहाँ पर Xiaomi Redmi Note 8 Pro 128 GB और ये कलर यहाँ पर इलेक्ट्रिक ब्लू कलर है यहाँ पर। तो